आज की होम रेमेडी है कानों की समस्या के लिए। अगर किसी को ऊंचा सुनाई देता है या कान में भिनभिनाहट सी महसूस होती है या साएं साएं की आवाज़ आती है या कान बहता है या कान में सीटी सी बजती है और धीरे धीरे कान से कम सुनाई देने लगा है, तो उनके लिए सभी के लिए ये होम रेमेडी है। आप इस रेमेडी को अपना कर देखिए, आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। बहुत पुरानी रेमेडी है और 100% कारगर है। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और बताती हूँ कि ये रेमेडी क्या है। आपको लेना है एक प्याज, और प्याज को पहले आप छील लीजिएगा। कई बार जुखाम लगने की वजह से भी हमारे कानों में सीटी की सी आवाज़ आती है, जैसे कोई सीटी बज रही हो या अजीब सी आवाज़ आती है, तो उन सभी में भी ये रेमेडी काम करेगी। या किसी बच्चे के कान में कीड़ा चला जाता है तो उसमें भी ये रेमेडी काम करेगी। तो प्याज को हमने पहले कस लेना है, कद्दूकस कर लेना है इसको। छोटे बच्चे देखा है कान में दर्द होता है तो बार बार हाथ लगाते हैं कान के अंदर, तो हाथ अगर बार बार बच्चे का कान के पास जा रहा है तो समझ लीजिए कि उसके कानों में दर्द है। इस रेमेडी से एक फ़ायदा और होगा आपको कि कानों में अगर आपके मैल है तो मैल फूल कर भी बाहर आ जाएगा, वो फूल जाएगा तो आपको पता लग जाएगा, क्योंकि कानों में भारीपन सा होगा तो आप मैल भी आसानी से निकाल सकते हैं। तो प्याज के रस को हम पहले निकाल लेंगे। हाँ, इसको कपड़े से ही निचोड़ना है, प्याज को आपने छन्नी से नहीं निचोड़ना है। थोड़ी आवाज़ की डिस्टर्बेंस हो रही होगी आपको, हमारे यहाँ कारपेंटर काम कर रहे हैं भैया, तो उनकी आवाज़ आ रही पीछे से, तो सॉरी, माफ़ कीजिएगा। तो प्याज का रस हमने निचोड़ लिया और ये जो बाकी प्याज है इसको आप सब्जी में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है, देखिए मैंने यहाँ पर गैस को ऑन किया है, तो थोड़ा सा रस, जो आपने रस निचोड़ा था उसमें से थोड़ा सा रस ले करके आपने इसको गर्म करना है। इतना गर्म करना कि ये सहता हुआ होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, क्योंकि गर्म करके ही कानों में डाला जाएगा। तो इसको गर्म कर लेना और रुई के फॉय से 1-2 बूंद आपने कानों में डालना है। सहता हुआ डालिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। 2 बूंद एक कान में और 2 बूंद दूसरे कान में, दोनों कानों में आप डाल देना। बच्चा हो, बड़े हो, कोई भी हो, सभी को ये फ़ायदा करेगा। और जो जो चीज़ में ये फ़ायदा करेगा वो सब मैं पीछे आपको बता चुकी हूँ, तो उस सब चीज़ों के लिए ये फ़ायदेमंद है होम रेमेडी। तो बड़ा इजी सा है। देखिए घर में प्याज तो हमेशा अवेलेबल होता ही है। और देखिए अगर आप डेली कर्ण रोगांतक प्राणायाम करते हैं, जो स्पेशल ENT स्पेशल के लिए होता है प्राणायाम, अगर उसको आप करते हैं तो आपको कानों से संबंधित या नाक से संबंधित, गले से संबंधित कोई रोग होगा ही नहीं। तो उस प्राणायाम को भी आप किया कीजिए। बहुत सारी वीडियो हैं इसकी कर्ण रोगांतक प्राणायाम की, तो आप देख सकते हैं जाके। रामदेव जी ने सही ढंग से सिखाया हुआ है, तो उनकी वीडियो आप देख सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।